नमस्कार, आप देख रहे हैं जेएमडी न्यूज। मौसम समाचार में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के मौसम समाचार में जानेंगे कैसा रहेगा मौसम का हाल आपके राज्य आपके शहर में। साथ ही जानेंगे देश भर में बने मौसमी सिस्टम के बारे में और देखेंगे क्या ये मौसमी सिस्टम हमारे देश के अंदर बारिश और बर्फबारी कर सकते हैं आने वाले दिनों के अंदर। तो चलिए दोस्तों, एक नजर डाल लेते हैं देश भर में बने मौसमी सिस्टम के ऊपर। एक पश्चिमी विक्षोभ उत्तरी पाकिस्तान और उससे सटे जम्मू और कश्मीर पर बना हुआ है। इसी के साथ एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र पूर्वोत्तर मध्य प्रदेश के ऊपर है और साथ ही एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र दक्षिण पश्चिमी मध्य प्रदेश पर भी देखा जा सकता है। पूर्वोत्तर मध्य प्रदेश से उत्तर अफ्रीका, पूर्व मध्य प्रदेश और विदर्भ से होते हुए तेलंगाना तक जा रही है। इसी के साथ एक विपरीत चक्रवाती हवा का क्षेत्र बंगाल की पश्चिमी मध्य खाड़ी के ऊपर देखा जा सकता है। साथ ही उत्तर अफ्रीका कोमोरिन से आंतरिक तमिलनाडु होते हुए आंतरिक कर्नाटक तक जा रही है। इसके साथ एक निम्न दबाव का क्षेत्र दक्षिण मध्य बंगाल की खाड़ी पर बना हुआ है। तो दोस्तों, आज के मौसम समाचार बताने से पहले हम आपसे अनुरोध करेंगे कि आप लोग हमें कमेंट करके ये जरूर बताएं कि आप कौन से राज्य में रहते हैं और आपके राज्य में मौसम का क्या हाल बना हुआ है। क्योंकि दोस्तों, कमेंट करने वाले व्यूअर्स में से हम चूज करेंगे कुछ लक्की व्यूअर को और उनको देंगे एक अमेजिंग और सरप्राइज गिफ्ट हमारी तरफ से। तो दोस्तों, अगर आप लोग भी जीतना चाहते हैं अमेजिंग और कूल गिफ्ट, तो प्लीज हमें कमेंट करके ये जरूर बताएं कि आप कौन से राज्य में रहते हैं और आपके राज्य में मौसम का क्या हाल बना हुआ है। साथ ही दोस्तों, इस वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोग देख पाए इसी प्रकार के लेटेस्ट मौसम खबर, मौसम समाचार सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले देख लेते हैं अगले 24 घंटों में कैसा रहेगा मौसम का हाल हमारे देश के अंदर। उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड के कुछ हिस्सों, उत्तरी छत्तीसगढ़, उत्तर और पूर्व मध्य प्रदेश, विदर्भ, तेलंगाना के कुछ हिस्सों में ओलावृष्टि के साथ बारिश होने की संभावना है। वहीं उत्तरांतरिक ओडिशा, उप हिमालय, पश्चिमी बंगाल और सिक्किम के ऊपर बारिश और मेघ गर्जना की गतिविधियां देखी जा सकती है। जबकि जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में छुटपुट बारिश और बर्फबारी देखी जा सकती है। साथ ही पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और गुजरात में न्यूनतम तापमान में और गिरावट आने की संभावना है। वहीं देश की राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में भी न्यूनतम तापमान में मामूली गिरावट हो सकती है। 27 से 28 जनवरी को ऐसा रहेगा मौसम का हाल। कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में बारिश और बर्फबारी की संभावना। सर्दी का मौसम बीतने वाला है और सर्दियों में होने वाली बारिश ने अब जोर पकड़ा है। उत्तर भारत में जम्मू कश्मीर को छोड़कर हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में दिसंबर तक काफी बर्फ पड़ी थी, लेकिन जनवरी की शुरुआत से पश्चिम से आने वाले पश्चिमी विक्षोभ ने कश्मीर के साथ साथ हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड को भी अच्छी बर्फबारी दी है। जम्मू कश्मीर पर बना पश्चिमी विक्षोभ यहाँ से हटते हुए आगे पूर्व की ओर बढ़ेगा। मौसम गतिविधियों में कमी आएगी, लेकिन अभी भी जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में कुछ जगहों पर बारिश और बर्फबारी से इंकार नहीं किया जा सकता। वहीं मैदानी क्षेत्रों की बात करें तो पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और उत्तरी राजस्थान में मौसम शुष्क बना रहेगा, जबकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक दो जगहों पर बारिश हो सकती है। अगर पूरी भारत के मौसम की ओर बढ़े तो एक तरफ रेखा उत्तर प्रदेश से बिहार तक जा रही है। इसी के साथ एक अन्य तरफ रेखा बिहार से तमिलनाडु तक जाते हुए नजर आ रही है। इनके चलते बिहार और झारखंड में हल्की से मध्यम बारिश होने का अनुमान है। हालांकि पूर्वी उत्तर प्रदेश में बारिश में कमी आएगी। वहीं दक्षिण भारत की ओर बढ़े तो तरफ रेखा के चलते तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश का अनुमान है। साथ ही दक्षिण आंतरिक कर्नाटक और तमिलनाडु में एक दो जगहों पर छुटपुट बारिश से इंकार नहीं किया जा सकता। हैदराबाद में अच्छी बारिश देखने को मिलेगी तो वहीं बेंगलुरु में हल्की वर्षा हो सकती है। अगर दोस्तों आज के मौसम पूर्ण अनुमान यानी कि रविवार 27 जनवरी के मौसम पूर्ण अनुमान की बात करें तो उत्तर भारत में एक नया पश्चिमी विक्षोभ उत्तरी पाकिस्तान और उससे सटे जम्मू कश्मीर पर बना हुआ है, जिसके कारण जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश में कुछ स्थानों पर बारिश और बर्फबारी हो सकती है। तो वहीं उत्तराखंड में कई जगहों पर बारिश और बर्फबारी देखने को मिल सकती है। इस बीच पंजाब, हरियाणा और उत्तर पश्चिम उत्तर प्रदेश के तराई इलाकों में भी बारिश होने की संभावना है। दिल्ली में भी हल्की बौछारें देखी जा सकती है। दिल्ली एनसीआर में रविवार को दोपहर बाद या शाम को हल्की बारिश होने की संभावना है। स्काईमेट की मौसम रिपोर्ट के अनुसार उत्तरी राजस्थान और हरियाणा पर गरज वाले बादल विकसित हुए हैं, जो धीरे धीरे दिल्ली एनसीआर की तरफ बढ़ रहे हैं। यही नहीं, गुरुग्राम, फरीदाबाद और नोएडा में हल्के बादल दोपहर से दिखाई दे सकते हैं। बारिश की शुरुआत दक्षिण पश्चिमी दिल्ली से होने के संकेत है। धीरे धीरे पूर्वी और उत्तरी हिस्सों और नोएडा तथा गाजियाबाद में भी दिख सकती है। तो दोस्तों, आज के मौसम समाचार में बस इतना ही। अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज रेड वाले बटन को दबा के आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। साथ ही दोस्तों, बेल वाले आइकन को भी दबा दे ताकि आप लोग देख पाए इसी प्रकार की लेटेस्ट मौसम खबरें, मौसम समाचार सबसे पहले। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई मौसम खबर के साथ। तब तक देखते रहिए जेएमडी न्यूज चैनल को।